बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़ अपडेट की तरफ से एक नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ। आज मैं आपको कोरोना वायरस माहिरीन ने बुखार खांसी के अलावा जो नई अलामात बताई हैं उसके बारे में बताऊंगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और घंटी के बटन के ऊपर क्लिक करें और अपने दोस्तों और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करें। कोविड-19 को आलमी सेहत की जानिब से आलमी वबा करार दिया गया है और माहिरीन की जानिब से लोगों को समाजी दूरी इख्तियार रखने और मुसाफिया न करने की हिदायत की गई है। चीन से फैलने वाली वबा के बाद दुनिया भर में साइंसदान कोरोना वायरस से मुतल्लिक तहकीकात कर रहे हैं और अब हाल ही में माहिरीन ने वायरस की नई अलामात भी बता दी है। माहिरीन का कहना है कि ज़ायका महसूस न होना, जबकि सूंघने की हिस्स ख़त्म हो जाना और वायरस की इब्तिदाई अलामात हो सकती है। माहिरीन का कहना है कि सूंघने की हिस्स ख़त्म होना इन्फेक्शन की अलामात हो सकती है, क्योंकि सांस के वायरल इन्फेक्शन में भी सूंघने और जायके की हिस्स मुतासिर होती है। माहिरीन का कहना था कि जनूबी कोरिया में 30% ऐसे मरीज़ हैं जिनमें कोरोना वायरस के मुस्बत नताइज सामने आए हैं। इन मरीज़ों में सूंघने और जायका महसूस करने की हिस्स मुतासिर थी। माहिरीन का मानना है कि कोविड-19 के मरीज़ों में तेज़ बुखार, खुश्क खांसी, सांस लेने में दुश्वारी के साथ साथ सूंघने और जायका महसूस करने की हिस्स मुतासिर होने की अलामात भी ज़ाहिर हुई है। वाज़ेह रहे कि गुज़िश्ता बरस चीन के शहर वुहान में फैलने वाले कोरोना वायरस दुनिया के 195 मुल्कों तक फैल चुका है, जिससे मजमूई तौर पर 3,81,000 से ज़ायद अफराद मुतासिर और 16,500 अफराद हलाक हो चुके हैं, जबकि वबा से मुतासिर 1 लाख से ज़ायद शफायाब भी हो चुके हैं। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। अल्लाह हाफिज़।